एसी में ब्लास्ट होने का सबसे बड़ा कारण है उसकी सर्विसिंग ना कराना, इसलिए टाइम पर सर्विस कराइए। अगर आपके एयर कंडीशनर की फैन, मोटर और मशीन में धूल मिट्टी जमी हुई है तो इससे भीषण गर्मी में आपका एसी ओवरहीट हो सकता है और इस ओवरहीटिंग से उसमें शॉर्ट सर्किट की संभावना 70% बढ़ जाती है और शॉर्ट सर्किट से एसी के फटने का डर रहता है। इसलिए एसी इस्तेमाल करने से पहले आपको उसकी नियमित सर्विसिंग जरूर करवानी चाहिए। जिन लोगों के घरों में पुराने एसी हैं और जिनमें गैस बाद में रिफिल कराई गई है, उन एयर कंडीशनर्स के फटने का भी बहुत ज्यादा खतरा होता है। इसलिए अगर आप अपने पुराने एसी में गैस रिफिल करा रहे हैं तो जरूर चेक करें कि आप कहां से अपनी गैस रिफिल करा रहे हैं और कहीं उसमें कोई घटिया क्वालिटी की गैस तो रिफिल नहीं की गई।